हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गई आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तुम देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास पोको का M6 प्लस डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी पोको का M6 प्लस सब्जी तो लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इसको 100% फिक्स करूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना चाहिए। पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, हम ऐसे इन्फॉर्मेशन बिल्कुल लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड आना कम हो चुका है, आने जाए। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है, या हमारा मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। तो गैस यहाँ पर कोई भी सवाल हो, सिंपली मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गैस यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात तो आपको जाना सेटिंग के अंदर। एंड जैसे आप सेटिंग में आओगे, सबसे पहले आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अबाउट फोन। जैसे किसी भाई का सवाल था कि हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है। गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, पोको के डिवाइस में अपडेट के साथ में बग आए थे जिसकी वजह से काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट आने का तो कोई प्रॉब्लम आ रहा है, तो सिंपली आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देंगे। देन आपको आना नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एडिशनल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसेबिलिटी पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिखाई देंगे ऊपर साइड, जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। तो आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग पे, ठीक है। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहली बात आपको चेक कर लेना है कि आपका लेफ्ट की साइड है ऑडियो बैलेंस की राइट की साइड है। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, एक स्पीकर को बंद कर सकते हो, नीचे वाले को या ऊपर वाले को, लेफ्ट या राइट करके देख लेना, ठीक है। यहाँ पर लेफ्ट या राइट करके एक स्पीकर को आप चाहें कौन सा भी बंद कर सकते हो। तो आपको चेक कर लेना है कहीं आपसे धोखे से ये सेटिंग तो नहीं छिट गई है, लेफ्ट या राइट है। अगर सही भाई का सवाल है हमारा, तो बीच बीच में ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ, फिर भी एक स्पीकर में ही आवाज़ आ रही है या स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, तो आपको करना क्या है, इसे लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से बीच बीच में लगा देना, अपडेट कर देना, हिला देना है ताकि अपडेट हो सके। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो आने लगेगा। देन आपको आना है बैक। जैसे बैक आओगे, अब आपको गूगल पे जाना, किसी भी ब्राउजर पे चले जाना, ठीक है। वहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। चलिए हम सर्च कर लेते हैं CLEAR। जैसे हम सर्च करेंगे क्लियर स्पीकर, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। फर्स्ट नंबर पर ही आ जाएगी जैसे आप सर्च करोगे क्लियर स्पीकर, ठीक है। पहले नंबर पर ही आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होकर आएगा ऐसा। ये बटन से आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो आपको स्पीकर में, ये निकाल कर फेंक देगा। बट एक चीज़ बोलना चाहूँगा, ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, तो यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि हम गूगल पर आ चुके हैं। तो आपको ऐड पर ध्यान नहीं देना, इस बॉक्स पर क्लिक करना। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो गाइस यहाँ पर जैसे आप ऐसे क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा आपका मोबाइल आपके स्पीकर में से, और आपके स्पीकर में प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। इस पर आप क्लिक करोगे ऑन होगा, इस पर आप क्लिक करोगे तो ऑफ होगा, ठीक है। एंड इसे लगातार आप 20-20 सेकंड तक चलने देना। एंड एक चीज़ बोलना चाहूँगा, पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, मुझे साउंड नहीं आया क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है। अब मैं एडिटिंग करने जाऊँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। अगर आपको बाई चांस नहीं आया है तो आप क्या करोगे, ऐसे ही क्लिक करना है आपको, और काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी सब कुछ निकल जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करना चाहिए, पर पहली बार आए हो सब कर लेना। थैंक यू सो मच आज की वीडियो में बस इतना है।